इस वीडियो के कमेंट सुनकर मजा ना आए तो कमेंट में गाली देकर चले जाना। अगर मजा आ जाए तो लाइक ठोक के जाना। तो चलिए शुरू करते हैं। मजदूरी के साथ एंटरटेनमेंट फ्री। मिस्त्री 2 घंटे ओवरटाइम करता होगा फ्री में। भाई हेल्पर की जरूरत है, बोलना फ्री में करूंगा। नहीं। मिस्त्री और मिस्त्री दोनों ही साथ में। अब कुछ जलने वाले बोलेंगे ये AI है।